وسلاما على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. صدق الله العظيم. یہ 26واں پارہ ہے اور سورہ فتح کی آیت نمبر 20 اور 21 ہے. یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وعدکم اللہ مغانم کثیرۃ, اللہ تعالیٰ نے تم سے بہت سی غنیمتوں کا وعدہ فرمایا ہے. تاخذونھا, جس کو تم لیتے رہو گے. فعجل لکم ھذہ, بس فی الحال تمہیں یہ فتح خیبر جو جلدی سے دی جا رہی ہے. وکف ایدی الناس عنکم, اور اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے ہاتھوں کو تم سے روک دیا. ولتکون آیۃ للمؤمنین, اور تاکہ یہ فتح خیبر یا فتح مکہ یہ لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک نمونہ ظاہر ہو جائے. ویہدیکم صراطا مستقیما, اور اللہ تعالیٰ تمہیں سیدھے راستے پر چلا دے. وأخرى لم تقدروا عليها, اور ایک دوسری فتح بھی ہے جس پر فی الحال تم قادر نہیں ہوئے. قد احاط اللہ بها, اللہ تعالیٰ نے اس کا احاطہ کر رکھا ہے, وہ ہو جائے گی. وکان اللہ على كل شيء قدیرا, اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کے اوپر قدرت رکھنے والا ہے. یہ آیات واقعات چل رہے ہیں صلح حدیبیہ سے متعلق, کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بظاہر تو انہوں نے دب کر صلح کی تھی, لیکن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے مستقبل کے لیے اس صلح کو بہت ہی فائدہ مند قرار دیا, اور اس کے بارے میں فرمایا کہ انا فتحنا لک فتحا مبینا. یہ بظاہر جو صلح تم نے کی ہے دب کر کی ہے, لیکن یہ فتح مبین ہے, یہ فتح مبین کی خوشخبری ہے. یہ تو اس کے نتیجے میں ابھی تو تم دب کر صلح کر رہے ہو, لیکن آئندہ چل کے اللہ تعالیٰ اس صلح کو بہت سی فتوحات کا ذریعہ بنائے گا, بہت سی غنیمتیں اللہ تعالیٰ تمہیں عطا فرمائے گا جو تم لیتے رہو گے. تو اس میں ایک تو جو فتح خیبر تھا اس کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے کہ فتح خیبر کو بھی اللہ تعالیٰ فتح فرما دے گا, اور اس کے بعد فتح مکہ بھی ہو جائے گا, حنین بھی ہوگا, طائف بھی ہوگا, اور آئندہ چل کے جتنی فتوحات ہوں گی ان سب فتوحات کی بنیاد یہی صلح حدیبیہ ہے. چنانچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت یہ صلح حدیبیہ کے بعد واپس ہوئے, اور محرم کا مہینہ, یہ ذوالقعدہ کا مہینہ تھا, ذوالحجہ کا مہینہ حضور مدینہ میں رہے, اور محرم کے شروع کے اندر ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خیبر کے یہودیوں پر چڑھائی کی اور خیبر کو بھی فتح کر لیا. اور خیبر کو اس کی وجہ یہ بنی وہاں ان کی یہودیوں پر چڑھائی کی کہ غزوہ احد کے بعد, غزوہ احد میں مسلمانوں کو شکست ہوئی وقتی طور پر, اور 70 مسلمان شہید ہو گئے, کافی بڑا نقصان ہو گیا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی زخمی ہوئے, جس کا واقعہ ہمارا جمعہ میں چل رہا ہے. تو اس کے بعد یہ جو خیبر کے یہودی تھے بنی قریظہ وغیرہ, یہ وہاں کچھ عرصے کے بعد مکہ آئے, اور مکہ آ کے یہاں کے بڑے بڑے کافروں سے ملے, سرداروں سے ملے, اور ان کو تیار کیا کہ احد کے اندر تم نے مسلمانوں کو بڑا نقصان پہنچایا ہے, تو لہٰذا اب بڑی تیاری کر کے اگلے حملے کی تیاری کرو تاکہ ان مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے. سلام بن عقیق اور کنانہ بن عقیق, یہ دو بڑے سردار تھے یہودیوں کے, یہ خیبر سے مکہ آئے اور یہاں کافروں کے بڑے بڑے سرداروں سے معاملات طے کیے اور طے کر کے واپس چلے گئے. مکہ کے کافر 4000 تھے, اور وہاں مدینہ خیبر جا کے ان یہودیوں نے جو مدینہ کے دائیں بائیں دوسرے قبیلے یہودیوں کے تھے ان کو بھی تیار کیا, بنو غطفان, بنو اسد, بنو مرہ, اس طرح کے بڑے, ان کو بھی تیار کیا, اور ان کو کہا کہ ادھر سے مکہ والے حملہ کریں گے, اندر سے تم حملہ کرو اور ہم تمہارا ساتھ دیں گے, لہذا مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹانا ہے.
और उसके नतीजे में फिर मुसलमानों के ऊपर जो मामला हुआ ग़ज़वा खंदक वाक़िया हुआ था, जिसमें हुज़ूर अलैहिस्सलाम की 4 नमाज़ें भी कज़ा हुई। इतनी मुसलमानों पर इन्होंने प्रेशर डाला, लेकिन उसमें भी अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फतह अता फरमा दी थी। और इन यहूदियों ने बाकी जो यहूदी थे उनके साथ ये तय किया था कि अगर तुम मुसलमानों पर हमला करो तो आइंदा खैबर, क्योंकि बहुत ज़रख़ेज़ इलाका था और ये मदीना से 70 किलोमीटर शमाल मशरक़ में था, तो ये बड़ा सरखेज़ इलाका था। तो यहूदियों ने ये कहा कि हम 10 साल तक खैबर की जितनी पैदावार होगी उसका आधा हिस्सा हम तुम्हें देते रहेंगे, तुम लिहाजा मुसलमानों के ख़िलाफ़ चढ़ाई करना। तो ग़ज़वा खंदक हुआ, फिर उसके बाद हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उसका बदला लेने के लिए, जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम सुलह हुदैबिया से वापस गए तो सन 7 हिजरी में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने वहाँ हमला किया और फिर अल्लाह ताला ने खैबर को भी फतह फरमाया। और खैबर के फतह के नतीजे में मुसलमानों के हालात बहुत अच्छे हो गए, इसलिए कि उससे पहले ये 6 साल जो मदीना के अंदर भी मुसलमानों ने गुजारे हैं, ये बड़ी मशक्क़त के, बड़ी तकलीफ़ के, बड़ी भूख और अफलास के साल गुजरे। अम्मा आयशा कहती हैं कि जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम खैबर को फतह करने के लिए मदीना से निकले तो हमने आपस में बात की कि अगर खैबर फतह हो जाए तो कम अज़ कम हम पेट भर के खजूरें तो खा लिया करेंगे। यानी उससे पहले के 6 साल कभी पेट भर के खजूरें भी नहीं खाई। और हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं कि खैबर की फतह से पहले 6 साल मदीना के हमने पेट भर के कभी खजूरें भी नहीं खाई। ऐसे हालात थे। तो अल्लाह ताला ने खैबर की फतह अता फरमाई ताकि मुसलमानों के दुनियावी हालात भी अच्छे हो जाएं। तो खैबर भी अल्लाह ताला ने फतह फरमा दिया और उसकी फतह का वाक्या बड़ा अजीब है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम वहाँ काफ़ी दिन तक उनका मुआसरा किया, वो अपने किलों में बंद हो गए। वो किले थे उनके बड़े बड़े किलों में बंद हो गए, बाकी किले तो फतह हो गए, लेकिन एक किला जो था, किला उसका नाम अलकमूस था, मकौस या कमूस तरह लिखे वो था, वो फतह नहीं हो रहा था। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने एक दिन रात को फरमाया कि कल मैं ये झंडा ऐसे आदमी को दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल का आशिक होगा और अल्लाह और उसके रसूल का महबूब भी होगा। यानी अल्लाह उसके रसूल का आशिक वो होगा और अल्लाह और उसके रसूल के दिल में भी उसकी मोहब्बत भी होगी, वो अल्लाह का भी महबूब, अल्लाह के रसूल का भी महबूब होगा। अब रात को सारे सहाबा इस इंतज़ार में, इस चाहत में कि हमें ये झंडा मिल जाए। क्यों? इसलिए कि बहुत बड़ा तमगा ये मिलना था कि ये आदमी अल्लाह से भी मोहब्बत करता है और अल्लाह इससे भी मोहब्बत करता है, ये अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह के रसूल भी इससे मोहब्बत करते हैं। ये तमगा असल में मिलना था कल के दिन। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि सारी ज़िंदगी कभी भी मुझे अमीर बनने की चाहत कभी पैदा नहीं हुई, लेकिन इस दिन मेरे दिल में चाहत पैदा हुई कि कल अल्लाह के नबी झंडा मुझे दे। इसलिए कि ये तमगा जो मिलना था ना, अल्लाह और उसके रसूल का आशिक और अल्लाह और उसके रसूल का महबूब, ये दोनों तमगे मिलने थे, इसलिए दिल में तमन्ना थी। अगले दिन सुबह हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमा देखा सहाबा को, सारे सहाबा की आँखें लगी हुई हैं कि अब हमें झंडा मिल जाए। हुज़ूर अलैहिस्सलाम पूछे अली कहाँ है, तो हुज़ूर साहबा ने कि अब उनके उसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला खैबर में शरीक नहीं हुए थे, उनकी आंखों में तकलीफ थी, वो मदीना में ही थे। वो फरमाते हैं कि जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम चले गए खैबर तो मुझे बाद में ख्याल आया कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम तो जिहाद में हैं और मैं यहाँ घर में हूँ, तो मैं वैसे पीछे गया हूँ खैबर। तो वहाँ जब वहाँ उस मजलिस में नहीं थे, हुज़ूर ने पूछा कि कहाँ है अली, तो साहबा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल उनकी आंखों में इन्फेक्शन है, उनकी आंखों में तकलीफ है, वो तो नहीं आए। हुज़ूर ने फरमाया बुलाओ उसको। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला को बुलाया गया, हज़रत अली तशरीफ़ लाए तो अर्ज़ किया अल्लाह के रसूल मेरी आंखों में तकलीफ है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपना थूक मुबारक लाबेदान लगाया और फरमाते ऐसी आंखें ठीक हो गई कि सारी ज़िंदगी कभी ख़राब नहीं हुई, गोया पहले भी कभी ख़राब नहीं थी, ऐसी ठीक हो गई। और फिर हज़रत अली के हाथ में झंडा हुज़ूर ने दे दिया और ये अल्लाह के नबी ने तमगा भी हज़रत अली को दे दिया कि हज़रत अली वो शख्सियत हैं कि जो अल्लाह और उसके रसूल के आशिक भी हैं और अल्लाह और उसके रसूल के महबूब भी हैं। तो बहरहाल हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला के, और फिर उसका वो गेट जो उसका बड़ा गेट था कमूस कले का,
वो सहाबा फरमाते हैं कि अगर 40 आदमी भी उसको उठाते तो उसको उठा ना सकते। हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अकेले उस पकड़ के उस गेट को उठा के फेंक दिया, और इस तरह से अल्लाह ताला ने मुसलमानों के ऊपर वो किला भी फतह फरमा दिया। और एक सहाबी कहते हैं कि एक काफिर ने हजरत अली पर हमला किया तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला की जो ढाल थी वो उनसे गिर गई, तो एक बड़े गेट को हाथ से दरवाजे को उठाया और उसको अपनी ढाल बना लिया, और जो तलवार उधर से आती थी उस ढाल के ऊपर दरवाजे पर रोक लेते। इतना अल्लाह ताला ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला को बहादुर बनाया था। तो इसलिए अब ये इसी की तरफ अल्लाह ताला ने इशारा फरमाया कि वअअदकुमुल्लाह मगानिम कसीरतन, कि तुम्हें अल्लाह ताला बहुत सी गनीमतें देगा, ताखुदूनह, जिसको तुम लेते रहोगे, फअज्जल लकुम हाज़िही, फिलहाल ये फतह खैबर ले लो तुम, इसके नतीजे में मुसलमानों की माशी हालत भी दुरुस्त होगी। वकफ़ अयदी अन्नास अनकुम, और अल्लाह ताला ने तुमसे लोगों के हाथों को भी रोक दिया। एक मक्का के अंदर काफरों के हाथों को रोक दिया, हालांकि तादाद में भी ज़्यादा थे, असलहा भी ज़्यादा था, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर रोक डाला और वो सुलह के लिए तैयार हो गए। दूसरा, जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम मदीना से निकल के मक्का की तरफ आए तो पीछे, क्योंकि घरों में सिर्फ औरतें और बच्चे थे, कोई मर्द नहीं था, जितने मुसलमान थे सारे के सारे 1400 वो हुदैबिया में हुज़ूर के साथ उम्रे के लिए आए हुए थे, मक्का आए हुए थे। पीछे यहूदियों के दिलों में ये बात आई कि मदीना मर्द इनका कोई भी नहीं, अब हम इन पर हमला कर दें, लेकिन अल्लाह ताला खुद उनके दिलों में रोब डाल दिया कि वो मदीना पर हमला नहीं कर सके। और फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम जब खैबर पर हमला करने के लिए गए हुए थे तो खैबर के जो हलीफ कबीले थे बनू गतफान और बनू असद, उनके दिलों में ख्याल आया कि हम अब जाके, उन्होंने मुसलमानों ने उनका मुआसरा किए हुए खैबर में हमारे यहूदियों का, हम पीछे जाके उन पर हमला करें। लेकिन जो ही ये अपने घरों से निकले, अपने गांव से थोड़ा सा बाहर हुए तो पीछे इनको अजीब सी शोर की आवाज़ आई, जैसे कोई गांव में भगदड़ मच गई हो। तो ऐसे आवाज़ भी आई कि तुम वापस अपने गाँव, तुम्हारे गाँव पर हमला हो गया। अब ये वापस, हालाँकि कोई ऐसी बात नहीं थी, अल्लाह ताला ने वैसे इनके दिलों में रोब डाल दिया और ये फिर वहाँ से वापस हो गए और इन्होंने अपने यहूदियों का दिफा भी नहीं कर सके। उसको अल्लाह फरमाते हैं कफ़ा अयदी अन्नास अनकुम, अल्लाह ने तुमसे लोगों के हाथों को रोक दिया था। वलितकून आयतन लिलमोमिनीन, और ताकि ये फतह खैबर और सुलह हुदैबिया ईमान वालों के लिए एक निशानी बन जाए। किस चीज़ की निशानी बन जाए? कि जो भी मुसलमान अल्लाह और उसके रसूल के साथ मुखलिस होता है और मुखलिस होगा क़यामत तक के लिए, ये उसूल और ज़ाबता अल्लाह ने कर दिया कि अल्लाह जला जलालहू, जो आदमी भी अल्लाह और उसके रसूल के साथ मुखलिस होगा, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर अमल करने के लिए तैयार हो जाएगा, अल्लाह ताला उसकी ज़रूर मदद करेगा। और यह ईमान वालों के लिए एक इल्मी निशानी होगी। वयहदीकुम सिरातम मुस्तकीमा, और अल्लाह ताला जो है तुम्हें सीधा रास्ता भी दिखाएगा। हर मौके पर क्या करना है, अल्लाह ताला के हुक्म को कैसे पूरा करना है, इसका रास्ता भी अल्लाह तुम्हें समझाएगा। तो इल्मी फ़ायदा भी हो गया और अमली फ़ायदा भी हुआ। वह उखरा लम तक़दिरु अलैहा, और दूसरी फतह जो फ़िलहाल तुम्हें हासिल नहीं हुई वो भी अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह ने उसका इहाता कर रखा है, वो हो जाएगी। वकान अल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह ताला हर चीज़ पर क़ादिर है। इस उखरा से मुराद एक तो फतह मक्का है, कि फतह मक्का फ़िलहाल तो नहीं हुई क्योंकि ये 7 हिजरी में खैबर फतह हुआ, 8 हिजरी में जाके मक्का फतह हो गया। और अजीब बात यह है, उलमा ने लिखा है कि सुलह हुदैबिया का फ़ायदा कितना हुआ। मक्का में हुज़ूर अलैहिस्सलाम 13 साल रहे, फिर जाके मदीना में हुज़ूर अलैहिस्सलाम 6 साल रहे, 13 और 6 19 साल, इस 19 साल के अंदर सिर्फ 1400 आदमी मुसलमान हुए, 1400 आदमी मुसलमान हुए। लेकिन जब सुलह हुदैबिया हुई और उसके 22 महीनों के बाद हुज़ूर अलैहिस्सलाम मक्का में फातह बन के दाखिल हो रहे हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के 10,000 सहाबा हैं, 8,500 आदमी इन 22 महीनों में मुसलमान हो गए। ये सुलह हुदैबिया का फ़ायदा हुआ मुसलमानों को, इसलिए कि जब आपस में जंग ख़त्म हो गई और मक्का वाले मदीना आ रहे थे, मदीना वाले मक्का आ रहे थे, मक्का वालों को इस्लाम करीब से देखने का मौका मिल गया, तो इस वजह से फिर वो लोग मुसलमान होने लग गए। और खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो सबसे बड़े मुसलमानों के फातह हैं और जिनको सैफुल्लाह अल्लाह के नबी ने फरमाया, वो भी सुलह हुदैबिया के बाद अगले साल जाके मदीना में जाके मुसलमान हो गए। तो इस सुलह का बहुत फ़ायदा था। इससे मालूम हुआ कि असल मकसूद जंग नहीं है, जंग तो तब होती है कि जब यानी दावत के मैदान में रुकावट बन रही हो, उस रुकावट को दूर करने के लिए जंग की जाती है। असल यह है कि अमन के साथ मुसलमान रहे और अमन के साथ दीन की खिदमत करता रहे। हाँ, अगर रुकावट आ जाए और जंग के बगैर दूर नहीं होती तो फिर जंग भी करनी पड़ती है। वहाँ
अल्लाह ताला हमें इन वाक्यात से सबक हासिल करने की तौफीक दे।